हेलो दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूँ कंप्यूटर ऑपरेटर की टाइपिंग के बारे में कि आप टाइपिंग कहाँ से कर सकते हैं। देखिए, एक साइट है AR टाइपिंग नाम से, आप वहाँ से टाइपिंग कर सकते हैं। जैसी टाइपिंग वहाँ AR पर मिलती है, वैसी ही टाइपिंग आपको एग्जाम हॉल में भी मिलेगी। मेरी भी टाइपिंग ऐसी ही आई थी जैसी AR पर है, इसलिए आप AR पर ज़्यादा टाइपिंग करें और डेली करें। 2 से 3 घंटे आप डेली टाइपिंग करेंगे तो ही आपकी टाइपिंग स्पीड अच्छी आएगी। और एक्यूरेसी का भी ध्यान रखें। धन्यवाद।